हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज आपको बताएंगे हम विंडो एसी का जो कूलिंग कॉल होती है इसका हेड कैसे लगाएं। ये जो कूलिंग कॉल है ना, ये पूरी गल चुकी है। इसको हम रिप्लेस करके नई कूलिंग कॉल का जो होता है ना, जो हेड लगाते हैं, उसको हेड नई कूलिंग कॉल में लगाएंगे, पुरानी कूलिंग कॉल में।